हाँ, मैं जानती हूँ कि मुझसे प्यार करना आसान नहीं है। कई दिन ऐसे आते हैं जब मुझे किसी से बात करने का मन नहीं करता, तुमसे भी नहीं। गुस्से में कभी-कभार कुछ भी बोल जाती हूँ मगर मेरा वो मतलब नहीं होता। पर सुनो, यकीन मानो, मुझसे ज़्यादा प्यार भी तुमसे कोई नहीं कर सकता। तुमसे ज़्यादा बातें मैंने आज तक किसी से नहीं करी। तुम्हारा होना मेरी ज़िंदगी में मेरा ज़िंदा होने के बराबर है। तुम्हारी आदत मुझे इस कदर लगी है कि अब अगर हम साथ ना भी हों, तो बची हुई यादों के साथ ही ज़िंदगी काट लूँगी। तो बताओ ना, कर पाओगी मुझसे प्यार?